नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको रेक्स कप डीएक्स एनएफ के बारे में बताने जा रहा हूँ। इसके क्या क्या साइड इफ़ेक्ट्स हैं, क्या क्या सावधानियाँ रखना चाहिए इसको लेते समय। इसके साइड इफ़ेक्ट में सबसे पहले चक्कर आना, थकान होना, सुस्ती आना, नींद आना, पेट खराब होना, नींद ना आना, भ्रमित होना, आँख से कम दिखना, सिर दर्द, जी मचलाना, उल्टी करना, ये सारी समस्याएं इसको लेने से हो सकती हैं। चलिए जानते हैं इसको उपयोग करते समय क्या क्या सावधानियां बरतनी चाहिए। सबसे पहले है प्रेगनेंसी। जो भी माँ बहन प्रेग्नेंट हैं उनको इस सिरप का उपयोग नहीं करना चाहिए, नहीं तो फिर जो बच्चा है उसके प्रोग्रेस में बाधा उत्पन्न हो सकती है। ब्रेस्ट फीडिंग, जो भी माँ बहन अपने बच्चे को दूध पिलाती हैं उनको भी इस सिरप का उपयोग नहीं करना चाहिए। ड्राइविंग करते समय इस सिरप का उपयोग नहीं करना चाहिए, नहीं तो आपको नींद आ सकती है, आप गिर सकते हैं, आपको चोट लग सकती है। शराब पीते समय शराब पीने से पहले या बाद में इसका उपयोग नहीं करना चाहिए, नहीं तो आपको लीवर में समस्या हो सकती है। किडनी, लीवर और हार्ट डिसीज में भी इसका उपयोग नहीं करना चाहिए। जिनको इन सब चीज़ों की समस्या है वो इस सिरप का उपयोग ना करें। जिनको आँख में समस्या रहती है, आँख से कम दिखता है, उनको भी इस सिरप का उपयोग नहीं करना चाहिए, नहीं तो आपकी समस्या और भी बढ़ सकती है। हाई ब्लड प्रेशर जिनको रहता है वो भी इस सिरप का उपयोग ना करें, आपके ब्लड प्रेशर में बढ़ोतरी हो सकती है। जिन को भी यूरिनेशन की समस्या है वो भी इस सिरप का उपयोग ना करें, नहीं तो आपकी समस्या और भी बढ़ सकती है। जिनको अस्थमा या अस्थमा से संबंधित कोई भी बीमारी है वो भी इस सिरप का उपयोग ना करें। यदि करते हैं तो आपको समस्या और भी बढ़ सकती है। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।